नमस्कार, राधे राधे सभी हिंदुस्तान के भाई बहन। इस चीज़ को ध्यान दें, प्रत्येक राशि वाले मैं कुछ आपको डाल रहा हूँ जो हृदय विभाग से रोगित हैं उनके लिए, और जो कैंसर या किसी चीज़ के पीड़ित हैं। तो कोई भी रोग दोग है वो मैं आपको बता रहा हूँ, उससे इस्तेमाल करने से आपको क्या फ़ायदा मिलेगा क्या नहीं मिलेगा। तो ज़रा डायरी निकाले, पिन निकाले। देखिए, सुबह खाली पेट केला खाने से हृदय विभाग के लिए बहुत अच्छा होता है, जो है बहुत अच्छा प्रोटीन मिलता है और खून भी साफ करता है। तो केला को खाने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है। नींबू खाने से लीवर को साफ करता है, स्वच्छ करता है, बहुत अच्छा इसका प्रभाव रहता है। पालक खाने से खून की सफाई करते हैं तो पूरे शरीर का बहुत अच्छा रहता है। खीरा खाने से किडनी की अच्छा परिणाम मिलता है। लहसुन खाने से हार्मोनियम का साफ करता है। गाजर खाने से आँखों की रोशनी की प्रकृति लाती है। बिक्रील करेला खाने से डायबिटीज़ को सुधार लाती है, कंट्रोल में लाती है। सेब खाने से अंतों को जो आंतें होती हैं उनको साफ सफाई करती है। मक्का खाने से कोलेस्ट्रॉल को कम करती है। अंगूर खाने से दिल को साफ स्वच्छ सुथरा रखता है। ग्रीन टी पोषित आर्थिक घुटनों की इसकी बीमारी दूर होती है। और यदि पुरानी खांसी हो, किसी को भी बड़ा हो या बच्चे हों, तो पान का पत्ता सेक कर लगाएं तो आपको फ़ायदा मिलेगा, चाहे छोटे बच्चे हों चाहे बड़े बच्चे हों। और 1 लीटर पानी लें, तुलसी 21 पत्ता डालें, अदरक 25 ग्राम डालें, लौंग डालें और हल्दी डालें और नमक डालें और थोड़ा से 25 ग्राम गुड़ डालें। उसको खौला दें। जब 1 लीटर पानी से 250 ml रह जाए, 2.5 ml मतलब 250 ग्राम जिसको हिंदी में बोलते हैं, फिर उसको कितनी भी पुरानी खांसी हो उसको ठंडा करके पिलाएं तो आपकी खांसी 100% ठीक हो जाएगी। तो इसी के साथ मैं वीडियो समाप्त कर रहा हूँ। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। जो मेरी वीडियो लाइक किए हैं, मेडिकल ऑफिसर प्रिया किए हैं अहमदाबाद से, बहुत बहुत धन्यवाद। और कार्तिक भी किए हैं, उनको भी धन्यवाद। अंजू भी किए।